Hello, dear students. I hope you all are safe and healthy. My name is Ankita and I am teaching as an assistant professor in Department of Computer Science and Engineering at St. Andrew's Institute of Technology and Management, Gurugram. I welcome all of you to the lecture 17th of my online lecture series of computer networks. And in this video, we will start the topics of Unit 1, that is layering architecture of network, and we will study the various layers of OSI reference model after that. So if we design any hardware, we also need some functionality or some configuration in terms of software that must be implemented to make that hardware run or to make that hardware work. So initially the computers networks were designed by keeping the only hardware thing in the mind, we all know that no hardware can work properly without the software configuration. So network software must be studied while we study the computer network hardware. So in terms of network software, there are many issues which should be kept in mind while designing the networks. So for the hardware, we require computer systems, wires, routers, switches, hubs, etc. But for software, there are certain terms which we will use, like we have to use services, interfaces, protocols, and we must follow the proper layered architecture to establish a network. So what is protocol hierarchy? To reduce the network design complexity, networks are organized as a stack of layers, or you can say levels, and each one is built upon the one below it. So there are certain layers which are designed one above, one after another. So the number of the layers, name of each layer, and what the functions each layer will be performing, that is differ from network to network. And the purpose of each layer is to offer certain services to the higher layer while shielding those layers from the details of the offered services, like how these services will be implemented, that is hidden from the other layer, but it will provide the output only. I hope you remember the concept of abstraction. So the same thing I'm talking here, like every layer provides a proper set of abstraction, like it hides the certain services implementation from the other layer, but it provides the services to the output of the services of to the higher layers. So in a sense, each layer is a kind of virtual machine offering certain services to the layer above it, and the concept is actually familiar one with the one we used throughout the computer science, which is known as the data encapsulation, data hiding, abstract data types. And the fundamental idea is that a particular piece of software or the hardware provides the services to the users but keeps the details of the internal state and the algorithms hidden from them. Okay, consider the layered architecture where we have n layers on one machine which carries on a conversation with the n layers on the above. So if one computer is having n layers, then another network will also have the n layers. Okay, so the rules and the conventions used to carry on the conversation between those computers are collectively known as the layer and protocol. Basically, a protocol is an agreement. So if we go with the definition of protocol, it is a kind of agreement between the communicating parties which describes how the communication will be proceeding. So an analogy whenever any dignitary from your country goes into another country and meet with their president or the prime minister, so there are certain protocols that they will be shaking their hands or they will be doing namaste and all. So how they are going to proceed to greet everyone there, so that comes under the set of rules or the protocol. So violating the protocols will make the communication more difficult. If we say that that particular minister or prime minister or president has violated the protocols, then there are certain consequences of that also. So to explain the protocol hierarchy, we will study the five-layer network as shown in this figure. Let us understand it with the help of this figure. So here we have five layers. Here we will study the layered architecture, layer 5, 4, 3, 2, 1. So this is the layer 1. Usually the layer 1 or the lowest layer is associated with more with the signals or the wires or the medium, you can say. So as you can see, there is a dotted
connection between each layer. So this is known as the virtual communication or the software part that is implemented to establish the communication between host 1 and host 2. So the interface between the above layer and the lower layer is known as the layer 4 to 5 interface. Similarly, 3 to 4 interface, 2 to 3 and 1 to 3 interface. Okay, so if host 1 is having this functionality, host 2 will be having the same kind of interfaces, same kind of relationship will be there. Okay, so by these arrows, you can say the services and the protocols and services and the data travels from these bidirectional arrows. That's why they have kept as the both way arrows. So this is the layered architecture, how it should be understood. Like this is the physical medium through which the actual transmission takes place. And these are the part of software, you can say, these layers which are implemented to perform the communication. Okay, so data is not directly transmitted to the another machine, but it follows some set of layers to get the data transferred. Okay, so transmission begins with the physical medium through which the actual communication occurs, as is shown in this figure. You can refer this figure for the protocol hierarchy. So in this figure, virtual communication is shown by the dotted lines and the physical communication is shown by the solid lines. As you can see, here we have these connections. So these are the actual physical connection, or this is the ye layer 1 se idhar layer 1 ke through jo ja raha hai dusre system pe, that is also known as the physical communication, but these are the virtual communication. So what is interface? Between each pair of adjacent layer is an interface, and the interface defines which primitive operations and the services the lower layer makes available to the upper layer. So when the data travels from this direction, data can be traveled in the both way direction. Like if host 1 is sending at one point of time and host 2 is the destination, so host 2 can be the source at another point of time and host 1 can be the receiver or the destination, you can say. So the interface defines which primitive operation and the services the lower layer makes available to the upper one. And the first thing the network designers decide how many layers we should include in a network and what each layer should be doing. Secondly, it should be defined that clean interfaces must be provided between the layers. So that is the important step. And for interfaces, it requires that each layer perform a specific collection of well-understood functions. So kya hai yahan par? हर प्रोटोकॉल के पास हर लेयर के बीच में इंटरफेस होना चाहिए, प्रॉपर इंटरफेस प्रॉपरली डिफाइन होना चाहिए. सो सबसे पहला स्टेप वो इम्पॉर्टेंट है, कितनी लेयर्स होंगी और हर लेयर का फंक्शन क्या होगा, वो क्या अपनी अपर लेयर को प्रोवाइड कराएगी. ये हमारे पास डिज़ाइन इशू होना चाहिए जब हम नेटवर्क सॉफ्टवेयर में लेयर्ड आर्किटेक्चर जब डिज़ाइन करें. इन एडिशन टू दैट, मिनिमाइजिंग द अमाउंट ऑफ इन्फॉर्मेशन दैट मस्ट बी पास बिटवीन द लेयर्स, क्लियर कट इंटरफेसिस ऑल्सो मेक इट सिंपलर to replace one layer with the completely different protocol or the implementation. Okay, consider the example of replacing all the telephone lines by the satellite channel. So jab hum is tarah se transition karenge, so that transition should be easy. And next comes the network architecture. If we talk about the network software, to ye sare issues hain jo hamare network administrator ko ya network establish karte time jab hum software part configure kar rahe hain us time par hame dhyan dene chahiye. तो सबसे पहला था प्रोटोकॉल हायरार्की, विच इंक्लूड्स द नंबर ऑफ लेयर्स विच शुड बी इंक्लूडेड इन अ नेटवर्क. नेटवर्क आर्किटेक्चर डिफाइंस अ सेट ऑफ लेयर्स एंड द प्रोटोकॉल्स, एंड द स्पेसिफिकेशन ऑफ एन आर्किटेक्चर मस्ट कंटेन इनफ इंफॉर्मेशन टू अलाउ एन इम्प्लीमेंटर टू राइट द प्रोग्राम और बिल्ड द हार्डवेयर फॉर ईच लेयर सो दैट इट विल करेक्टली ओबे द अप्रोप्रिएट प्रोटोकॉल्स. नीदर द डिटेल्स ऑफ द इम्प्लीमेंटेशन नॉर द स्पेसिफिकेशन ऑफ द इंटरफेस इज एक्सप्लेन्ड विद द आर्किटेक्चर, बिकॉज दीज आर हिडन अवे इन साइड द मशीन्स एंड नॉट विजिबल टू द आउटसाइड. सो यूज़र को ये सी चीज़ें कैसे इंप्लीमेंट होगी, ये सब हिडन होगा, बट आपको एक्चुअली डेटा आपके पास पहुँच जाएगा. द लिस्ट ऑफ प्रोटोकॉल्स यूज बाय द सर्टेन सिस्टम वन प्रोटोकॉल पर लेयर इज कॉल्ड द प्रोटोकॉल स्टैक. सो ये जो आपका डायग्राम है यहाँ पर आप देख सकते हो, ये प्रोटोकॉल, ये आपका कैसे ट्रांसमिशन हो रहा है एक्चुअली डेटा, हाउ डेटा ट्रांसफर्स और गेट्स ट्रांसमिट फ्रॉम लेयर 5 टू लेयर 1, इस डायग्राम के थ्रू हम समझेंगे. सो अबव लेयर इज द लेयर 5, व्हाट इट डज, द डेटा इज़ इन द फॉर्म ऑफ मैसेज हियर, दैट्स व्हाई एम यहाँ पर हमने डिनोट किया है. यहाँ पर हमारा जो डेटा होता है वो मैसेज की फॉर्म में होता है. एंड आफ्टर दैट एट लेयर 4 वी हैव H4 एंड M. ये H4 क्या होता है, ये H4 डिफाइन करता है जो लेयर 4 होगी उसका हेडर.
जब हम OSI लेयर पढ़ा था हमने वी डिस्कस दैट एवरी लेयर व्हेन पासिस द डेटा टुवर्ड्स द नेक्स्ट लेयर इट एड्स इट्स ओन हैडर टू दैट डेटा सो विद दिस इन एट लेयर फोर विद दिस मैसेज द लेयर हैडर फोर वॉज एडेड सो दैट लेयर थ्री विल गेट टू नो दैट दिस डेटा इज कमिंग फ्रॉम द लेयर फोर दैट्स वाई the when we are sending data so this machine is the sender this machine is sender and this machine is the destination so we will consider that and here when the data moves from layer 4 to layer 3 it adds its own header that is h3 similar so as you can see m1 and m2 We have studied that third layer is the network layer in every reference architecture, whether you study OSI reference model or TCP/IP, layer 3 understands the data or divides the data in terms of the packets. So M1 and M2 denotes those sub messages. You can say this was a complete message till layer 4. This message was divided into M1 and M2. So every पैकेट विल बी हैविंग दैट पर्टिकुलर हैडर सो इसके साथ में जो फर्स्ट होगा हमारा जो H4 का जो हैडर है वो H4 का हैडर M1 के साथ ही अटैच है जैसे यहाँ पर आप देखो ये H4 इसी के साथ ही रहेगा बिकॉज इट विल डिनोट दैट फर्स्ट जो M है उसका डिवीजन M1 और M2 है तो M1 उसका फर्स्ट पैकेट है M2 उसका सेकेंड है सो M2 विल बी हैविंग ओनली H3 सो वैन दी डेटा कम्स ऑन टू दी लेयर 2 इट अगेन हैव दी M1 and M2 so H2 H3 and H4 are the again header for from layer 4 we got H4 from layer 3 we got H3 and from layer 2 we are having H2 so यहाँ पर आपका जो जब हमारा डेटा यहाँ से मूव होकर के इधर जाएगा तो उस केस में यू विल सी जब हमारा डेटा यहाँ पर रिसीव हुआ है इन दैट केस टू अनरैप दी डेटा और हमारे पास जो डेटा आया था हमारे पास जो इस सेंडर के पास रिसीवर के पास जो डेटा रिसीव हुआ है उसको वो अब अनरैप करना स्टार्ट करेगा सो दिस पर्टिकुलर लेयर रिसीव्ड दिस डेटा लेयर 2 रिसीव्ड दिस डेटा एंड व्हेन इट गोज़ टू द लेयर 3 इट विल डिटैच द हेडर ऑफ द लेयर 2 यहाँ पर H2 को इसने डिटैच किया व्हाट वी लेफ्ट विद द H3 एंड H4 व्हेन इट विल गो टू द लेयर 4 इट विल हैव ओनली हेडर 4 एंड देन व्हेन इट विल गो टू द finally the layer 5 protocol then it will have only the proper message so this was the type of working which is included inside your you know jo humne yahan par padha tha network architecture mein wo kaam kaise karega wo hai so work this was the working of layered architecture and it is defined jo maine yahan par abhi explain kiya it is defined with the help of these steps like here we have first one that is m denotes the message सो लेयर 5 से जब लेयर 2 की तरफ जाएगा तो इट विल एड इट ओन हैडर इट्स ओन हैडर सो ये सारा प्रोसीजर जो है इन स्टेप्स के अंदर डिफाइंड है ऑलरेडी ओके सो द अनमैनेजेबल टास्क ऑफ डिफाइनिंग द कंप्लीट नेटवर्क कैन बी ब्रोकन इनटू सेवरल स्मॉलर मैनेजेबल डिज़ाइन प्रॉब्लम्स नेमली द डिज़ाइन ऑफ द इंडिविजुअल लेयर्स सो सम ऑफ द की डिज़ाइन इशूज़ दैट अकर इन द कंप्यूटर नेटवर्क विल बी स्टडीड लेयर आफ्टर लेयर सो द फर्स्ट डिज़ाइन इशू इज़ द रिलायबिलिटी So when we have some certain set of layers, each layer should be responsible enough and it should provide the reliable service to the layer above it or next to it. So it is the design issue of making a network that operates correctly even though it is made up of the collection of components that are themselves unreliable. So you cannot trust on the components only. So in terms of software parts, we are talking about the reliability. So think about the bits of the packet traveling through the network. There is a chance that some of the bits will be damaged due to noise or the random wireless signal, hardware flaws, software bugs, and etc. So to find these bugs, we can use the various code detection and error detection method. We will study, so this error detection technique is a function of some layer. We will study that when we will see the OSI reference model. Information that is incorrectly received then can be retransmitted until it is received correctly. So retransmission must be a solution. Retransmission can be a solution. Must नहीं कहेंगे यहाँ पर. Retransmission एक solution हो सकता है और at both the ends if we provide error detection techniques that can be a solution to provide the reliability. Okay, so finding a working path is another issue if we talk about the reliability.
सो ऑफन देर आर मैनी मल्टीपल पाथ्स, कौन सा पाथ आपका सिक्योर है फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन जाने के लिए और कौन सा पाथ शॉर्टेस्ट है लार्ज नेटवर्क्स में, वो हमारा जो है एक रिलायबिलिटी को ही डिनोट करता है। द नेटवर्क शुड बी ऑटोमेटिकली मेक दिस डिज़ाइन, के किस पाथ से होकर के आपका डेटा जाएगा, इसको हम राउटिंग बोलते हैं। जो सेकंड डिज़ाइन इशू है वो एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क्स, जैसे जैसे हमारा टाइम बढ़ रहा है वैसे वैसे नेटवर्क भी ग्रो हो रहा है और उसके साथ में वेरियस टेक्निक्स भी ग्रो हो रही हैं, तो उसको जो इंटरनेटवर्किंग हम नेटवर्क के थ्रू प्रोवाइड कराते हैं वो हमारा टाइम टू टाइम और मार्केट के साथ में अपग्रेड रहे, ये चीज़ भी हमें इंश्योर करनी चाहिए। तो हमें ऐसे इक्विपमेंट्स का यूज़ करना चाहिए जिन्हें हम अपग्रेड इजीली कर सके अपने नेटवर्क में। थर्ड डिज़ाइन इशू है रिसोर्स एलोकेशन, बिकॉज नेटवर्क इज़ एस्टेब्लिश फॉर दी शेयरिंग रिसोर्सेज मेनली, सो नेटवर्क प्रोवाइड अ सर्विस टू दी होस्ट फ्रॉम देयर ओन अंडरलाइंग रिसोर्सेज सच एज कैपेसिटी ऑफ द ट्रांसमिशन लाइन, एंड टू डू दिस वेल वी दे नीड द मैकेनिज्म टू डिवाइड देयर रिसोर्सेज सो दैट वन होस्ट डज नॉट इंटरफेयर विद दी अनदर टू मच। सो एक इसका सोल्यूशन हो सकता है स्टेटिस्टिकल मल्टीप्लेक्सिंग का, जिसका मतलब है हम जो शेयरिंग कर रहे हैं, जो रिसोर्सेज की शेयरिंग करेंगे वो हम ऑन डिमांड प्रोवाइड कराएंगे, मीन्स शेयरिंग ऑफ द रिसोर्सेज बेस्ड ऑन द स्टेटिस्टिक्स ऑफ द डिमांड। सो इट कैन बी अप्लाइड at low layer lower layers for a single link and or at a higher layers for the network or even applications that use the network. So हम higher layers पर दे सकते हैं इस तरह की multiplexing को, या फिर इसे हम physical layer के ऊपर provide करा सकते हैं। तो physical layer usually have the multiplexing techniques also, क्योंकि वो hub repeaters और जो भी signal से related problems होती हैं उन सब को handle करता है, तो multiplexing भी वहीं पर ही provide होती है। ओके, एन अलोकेशन प्रॉब्लम दैट अकर्स एट एवरी लेवल इज़ हाउ टू कीप अ फास्ट सेंडर फ्रॉम स्वम्पिंग अ स्लो रिसीवर विद दी डेटा। सो फीडबैक फ्रॉम द रिसीवर टू द सेंडर इज़ ओफन यूज, द सब्जेक्ट इज़ नोन एज फ्लो कंट्रोल। फ्लो कंट्रोल सेज दैट जो आपका सेंडर है वो इतनी फास्ट सेंड ना करे डेटा सो दैट आपका रिसीवर उसे रिसीव करने में कैपेबल नहीं हो। तो फ्लो कंट्रोल इज़ ऑल्सो अनदर डिज़ाइन इशू वाइल डिज़ाइनिंग द नेटवर्क सॉफ्टवेयर। Sometimes the problem is that the network is oversubscribed, बहुत सारे subscribers हो जाते हैं because too many computers wants to send too much traffic and the network cannot deliver it all. So this overloading on the network is called the congestion. एक strategy ये हो सकती है कि हम जो है reduce कर दें demand को when it experiences, जब हमें लगे कि network में congestion हो रहा है तो हम systems को ये message send करके उन्हें aware कर दें कि अभी जो है आप data send मत कीजिए। सो इसके लिए अगर आपको याद है तो हमने बहुत सारी मैक प्रोटोकॉल्स भी पढ़ी थी जिसमें हमने अलोहा CSMA CSMA CD पढ़ा था। कैरियर सेंसिंग इज़ अनदर सॉल्यूशन फॉर अवॉइडिंग दी कंजेशन। सो किसी एप्लीकेशंस के लिए लाइक अगर आप लाइव वीडियोस कैरी करना ट्रांसमिट करना चाहते हो तो उनके अंदर जो टाइमलीनेस जो एक आस्पेक्ट होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। And most network must provide the services to the application that wants the real-time delivery at the same time so that they provide services to the applications that want high throughput. So throughput is another feature which must be available inside the network software. Quality of softwares के अंदर ये सारी चीज़ें आती है, quality of services के अंदर ये सारी चीज़ें आती है, like आपका throughput हुआ, reliability हुई, ये सारी चीज़ें। Network resources के साथ साथ बैंडविड्थ भी प्रोवाइड करता है, तो हाउ द बैंडविड्थ विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड फॉर द डिफरेंट काइंड ऑफ मैसेजेस दैट शुड ऑल्सो बी डिसाइडेड। द लास्ट मेजर डिज़ाइन इशू इज़ टू सिक्योर द नेटवर्क बाई डिफेंडिंग इट अगेंस्ट द डिफरेंट टाइप ऑफ थ्रेट्स, लाइक जैसे ईज ड्रॉपिंग ऑन कम्युनिकेशन इज अ मेन डेंजरस थ्रेट ऑन द नेटवर्क। मैकेनिज्म दैट प्रोवाइड कॉन्फिडेंशियलिटी defend against this threat and they are used in the multiple layers. For mechanisms should be provided for the authentication which prevents someone from impersonating someone else. So किसी और को pretend करके कोई अगर आपके network में कोई attack करना चाहे तो there should be mechanism जो हम उस impersonating को पहचान सके, impersonation को पहचान सके। येस, अनदर डिज़ाइन इशू वाइल स्टडिंग द नेटवर्क सॉफ्टवेयर इज कनेक्शन ओरिएंटेड एंड कनेक्शन लेस। ये जो दो होते हैं ये हमारे टाइप ऑफ सर्विसेज होते हैं। कनेक्शन ओरिएंटेड का एग्जाम्पल आप टेलीफोन सिस्टम की तरह समझ सकते हो और कनेक्शन लेस का एग्जाम्पल आप पोस्टल सिस्टम की तरह समझ सकते हो। तो ये दोनों चीज़ें
मेन होती हैं, कोई भी नेटवर्क होगा दे विल प्रोवाइड इधर कनेक्शन लेस सर्विसेज और दी कनेक्शन लेस सर्विसेज। सो बहुत जो नेटवर्क्स आज के टाइम में जो यूज़ होते हैं दे मोस्टली प्रोवाइड दी रिलायबल और दी कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विसेज। ये जो टेबल है हमारे पास ये बता रहा है कि फर्दर कनेक्शन ओरिएंटेड एंड कनेक्शन लेस सर्विसेज आर डिवाइडेड इनटू रिलायबल मैसेजेस स्ट्रीम। रिलायबल मैसेजेस स्ट्रीम में आप एक बुक का एग्जांपल ले सकते हो जहाँ पर आप सीक्वेंस ऑफ बुक्स, आपने कोई भी बुक पढ़नी स्टार्ट किया, आप 1 to 10 पेजेस से यू आर रीडिंग दैट बुक एंड यू टेक अ ब्रेक, तो नेक्स्ट डे यू विल स्टार्ट फ्रॉम द 11th पेज। सो आप क्या कर रहे हो, आप सीक्वेंस ऑफ पेजेस, आप सीक्वेंस ऑफ डेटा ट्रांसमिट कर रहे हो। सो दैट इज़ द एग्जाम्पल फॉर द रिलायबल मैसेज स्ट्रीम। एंड रिलायबल बाइट स्ट्रीम सेज द मूवी डाउनलोड लाइक when the data is transmitting in the form of bytes only। तो यहाँ पर simple messages होता है जो जिसका आप example एक book का ले सकते हैं, byte stream में आप movie download कर रहे हैं आप वो उसका example ले सकते हैं। connection oriented can be reliable or unreliable only, ये भी factors होते हैं क्योंकि reliable एक ऐसा design issue होता है जो कि हर type के network के अंदर provide किया जाना चाहिए चाहे वो connection less हो चाहे वो connection oriented हो। so in case of connection oriented there can be unreliable connection, so you can see the example voice over IP. So if you are transmitting voice over IP, so it doesn't ensure that the connection will that the transmission will be reliable. Unreliable datagram, these are the parts of connectionless services. Unreliable datagram is the example of electronic junk mail. So the datagram says that you are working in the connectionless environment. So jab bhi datagram ki baat hogi to wahan par prior connection ki zarurat nahi hoti hai, जो सर्विस होती है वो कनेक्शन लेस होती है। एक्नॉलेज डेटाग्राम सेज दैट लाइक टेक्स्ट मैसेजिंग एंड रिप्लाई रिक्वेस्ट रिप्लाई इज़ ऑल्सो अनदर काइंड ऑफ सर्विस विच इज़ प्रोवाइडेड बाय द नेटवर्क। सो डेटाबेस क्वेरी इज़ द रिक्वेस्ट रिप्लाई वेयर यू आर क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर जो होता है वो हमारा रिक्वेस्ट रिप्लाई पर ही बेस करता है। जब क्लाइंट को कोई सर्च करना है कुछ रिक्वेस्ट उसे चाहिए तो इट विल सेंड इट्स रिक्वेस्ट टू द सर्वर और सर्वर उसको इन टर्न रिप्लाई करेगा। सो दीज आर द सर्विस these are the types of connection oriented and connection less services. next comes the service primitives. a service is formally specified by a set of primitives or the operations available to the user processes to access the service. so these primitives tell the services tells that the service to perform some action or report on the action taken by the peer entity. so ye jo hai hamare ye service primitives hote hain jo ki सर्विस प्रिमिटिव्स जब हम डिज़ाइन इशू नेटवर्क सॉफ्टवेयर डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसमें ध्यान में रखने चाहिए। तो ये जो कुछ कमांड्स होती हैं इनके थ्रू आप ये देख सकते हो कि किस तरह की सर्विसेज हमारी लेयर्स प्रोवाइड कर रही हैं। लेसन होता है ब्लॉक वेटिंग फॉर एन इनकमिंग कनेक्शन, कोई इनकमिंग कनेक्शन है उसके लिए जो है वेटिंग को ब्लॉक करेंगे, वेट को थोड़ी देर रोकेंगे, करंट को लिसन करेंगे। कनेक्ट मीन्स तो एस्टैब्लिश अ कनेक्शन विद द वेटिंग पीयर। सो किसी भी कंप्यूटर से हमें कनेक्ट करना है तो लिसन एक अलग चीज़ है। लिसन होता है कि जब आप एक्टिव हो तो आप बता दो। इन द केस ऑफ कनेक्ट इट विल एस्टैब्लिश अ कनेक्शन एक्सेप्ट व्हेन द पीयर एंटिटी एक्सेप्ट्स द इनकमिंग कनेक्शन। रिसीव होता है जब मैसेज रिसीव करना, इनकमिंग रिसीव करना। फाइनली ब्लॉक वेटिंग फॉर एन इनकमिंग मैसेज, सेंड होता है मैसेज सेंड करना पीयर को, एंड डिसकनेक्ट होता है टर्मिनेट द कनेक्शन। सो ये जो सर्विसेज प्रिमिटिव्स हैं आपके ऑन द बेसिस ऑफ कनेक्शन ओरिएंटेड एंड कनेक्शन लेस सर्विसेज होते हैं। ये जो सेट ऑफ सर्विसेज है दीज आर अवेलेबल डिपेंड ऑन द नेचर ऑफ द सर्विस। ओके सो दे डिफर इन केस ऑफ कनेक्शन ओरिएंटेड एंड कनेक्शन लेस। अगर आपको कनेक्शन ओरिएंटेड नहीं चाहिए तो आपको कनेक्ट और एक्सेप्ट की ज़रूरत नहीं होगी, यहाँ पर आप सीधा मैसेज सेंड कर दोगे। तो कनेक्शन लेस के केस में यू विल नीड दिस सेंड सर्विस प्रिमिटिव ओनली। सो दिस इज द सिंपल क्लाइंट सर्वर इंटरेक्शन यूजिंग द एक्नॉलेज्ड डेटाग्राम। सो व्हाट हैपेंस इज, आप इसका जनरल सिनेरियो एक बार देख लो। दिस इज अ क्लाइंट मशीन, दिस इज अ सर्वर मशीन। फर्स्ट ऑफ ऑल द क्लाइंट सेंड्स द कनेक्ट रिक्वेस्ट टू द सर्वर, सर्वर एक्सेप्ट्स द रिस्पॉन्स, सर्वर एक्सेप्ट्स द रिक्वेस्ट एंड इट सेंड्स द रिस्पॉन्स बैक इन द स्टेप टू। देन क्लाइंट सेंड्स द डेटा, देन मशीन सेंड्स, सर्वर मशीन सेंड्स द रिप्लाई एंड देन बोथ ऑफ द मशीन सेट द डिसकनेक्ट टू डीएक्टिवेट द कनेक्शन। ओके सो दीज आर द ऑपरेटिंग सिस्टम, बिकॉज यूजुअली द प्रोटोकॉल स्टैक इज डिस्क्राइब्ड विद इन द ऑपरेटिंग सिस्टम एंड द वेरियस सर्विस प्रिमिटिव्स और ऑपरेशंस यू कैन से दे आर रिजाइड इन कर्नल। ओके सो नेक्स्ट कम्स द रिलेशनशिप ऑफ द सर्विसेज एंड द प्रोटोकॉल। सो वी विल अंडरस्टैंड दिस विद द हेल्प ऑफ दिस एग्जाम्पल।
as you can see here, we have, you can imagine it with this, with one machine which is having the layered architecture. This again, this machine is having another layer, its own layered architecture. So the relationship between services and protocols, it is described with this diagram. What it is shown here, that humne piche bhi layered architecture mein padha tha, jo above layer hogi, us layer aur lower layer ke beech mein interface hota hai, and through that interface data and services travels from between layers. तो इस लेयर और यहाँ पर K प्लस वन लेयर और K के बीच में जो इंटरफेस होगा, वो जो प्रोवाइड कराएंगे वो सर्विसेज होते हैं. दीज आर नोन एज दी सर्विसेज विच इज़ प्रोवाइडेड बाय द लोअर लेयर टू अपर लेयर, एंड इन रिवर्स जब हम बात करेंगे अपर लेयर टू लोअर लेयर. सो अपर लेयर प्रोवाइड्स डेटा टू इट्स लोअर लेयर, एंड लोअर लेयर प्रोवाइड्स सर्विसेज टू इट्स अपर लेयर. एंड जो लेयर्स एंड द कनेक्शन बिटवीन लेयर ऑन वन मशीन टू द लेयर ऑन अनदर मशीन इज डिफाइंड बाय विद द सेट ऑफ. So we were doing the relationship among the services and the protocols. So by this diagram, the relationship and relationship of services and protocol is shown. Here we have layer K plus one protocol, and this layer is the K layer, जो हमने ऊपर network layer architecture में देखा था. So the layer above layer provides data to its lower layer, and lower layer provides services to its upper layer. तो ये जो सर्विस का जो ट्रांसफ़र होता है वो इस इंटरफेस के थ्रू होता है. वट एवर फंक्शंस द लेयर इज रिस्पॉन्सिबल टू परफॉर्म, दे आर नोन एज सर्विसेज. एंड एवरी लेयर ऑन वन कंप्यूटर इज हैविंग अ कनेक्शन विद द अनदर लेयर ऑन द अनदर मशीन. So that connection is shown with this virtual configuration, virtual communication, that they are known as the प्रोटोकॉल्स. सो जो सर्विसेज होते हैं वो यहाँ पर रिसाइड करती हैं, और प्रोटोकॉल्स हमारी वो लेयर्स के बीच में डायरेक्टली वो करती हैं. सो यहाँ पर जो लेयर के है, इट विल हैव द सेम कनेक्शन विद लेयर के. यहाँ पर लेयर अबोव लेयर और लोअर लेयर के बीच में कम्युनिकेशन होता है. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द सर्विसेज एंड द प्रोटोकॉल्स. ये दोनों जो हैं वो बहुत ही डिफरेंट कंसेप्ट हैं. वी शुड नॉट मिक्स सर्विसेज एंड प्रोटोकॉल्स. नेक्स्ट कम द OSI रेफरेंस मॉडल. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट रेफरेंस मॉडल एंड वेरी ट्रेडिशनल रेफरेंस मॉडल. जब हम नेटवर्क्स के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले हमें OSI रेफरेंस मॉडल के बारे में पता होना चाहिए. दिस मॉडल इज बेस्ड ऑन प्रपोजल डेवलप्ड बाय द ISO इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन एज अ फर्स्ट स्टेप टूवर्ड द इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ द प्रोटोकॉल्स यूज बाई द वेरियस लेयर्स. एंड इट्स शॉर्ट फॉर्म इज ISO OSI बिकॉज इट डील्स विद द कनेक्टिंग ओपन सिस्टम. सो इसीलिए इसका नाम OSI ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन रखा गया है. And it was revised in 1995. It has 7 layers. Every layer is having some working principle, and they have their own set of functions. और ये जो पूरा जो रेफरेंस मॉडल है, दैट इज़ बेस्ड ऑन द वर्किंग प्रिंसिपल. वो जो प्रिंसिपल्स हैं वो इस इन पॉइंट्स के थ्रू यहाँ पर डिफाइन किए गए हैं. सो वी विल अंडरस्टैंड द फंक्शन ऑफ ईच लेयर. हर लेयर का एक प्रॉपर सेट ऑफ फंक्शंस होगा. हर लेयर एब्स्ट्रैक्शन प्रोवाइड करेगी, एंड द फंक्शन ऑफ ईच लेयर इज चूजन बाई कीपिंग माइंड टू डिफाइन दी इंटरनेशनली स्टैंडर्डाइज्ड प्रोटोकॉल्स इन माइंड. तो उस चीज़ को ध्यान में रख कर के इनके फंक्शन सेट किए जाते हैं. बाउंड्रीज जो हैं वो वेल डिफाइंड हैं हर लेयर की. सो क्या फंक्शन एक लेयर को परफॉर्म किए जाने चाहिए वो इसके बाउंड्रीज के थ्रू डिफाइन किया गया है, और इंटरफेस प्रोवाइड किया जाता है सो दैट जो डेटा और फंक्शंस का जो ट्रांसफ़र है वो हम प्रोवाइड करा सकें हर लेयर्स के बीच में. जो नंबर ऑफ लेयर होंगी दैट शुड बी large enough that distinct function need to be thrown together in the same layer out of the necessity. So agar ek error ka agar issue hota hai, error resolve karne ki cheez hoti hai, to error resolve karne ka function ek hi layer ko provide kiya jayega, na ki har layer par individually provide hoga. So this is the diagram of the complete OSI reference model. It is taken from the book Tenenbaum, which is a very famous book for the computer networks. So the first layer is physical layer, which is responsible for handling all the mechanical configurations or the electrical and the timing interfaces of the transmission medium. So जो ये सबसे first layer होती है, as you can see here in this diagram, this is the very first layer. जब भी signal आते हैं तो सबसे पहले physical layer will take those signals. It will convert those signals into bits, and then it will transfer the data further. So raw bit pattern जो होता है वो हमारी जो physical layer है वो handle करती है. Okay, so besides that, it is concerned with transmitting raw bits over the communication channel, and the design issue here largely deal with the mechanical, electrical and timing interfaces as well as the physical medium, transmission medium.
जो कि हमारा फिजिकल लेयर पर लाई करता है। सेकंड लेयर इज़ डाटा लिंक लेयर। इसका मेन काम जो होता है वो जो इनकमिंग रॉ ट्रांसमिशन, जो रॉ बिट्स का ट्रांसमिशन जो हमारे पास फिजिकल लेयर से आया है, विच इज़ अपेयरिंग ऑन द लाइन विच डैट शुड बी एरर फ्री। जो भी बिट पैटर्न जो भी हमें फिजिकल लेयर से रिसीव हुआ है उसमें कोई एरर नहीं होना चाहिए। एंड इट डज़ सो बाय मास्किंग द रियल एरर सो द नेटवर्क लेयर डज नॉट सी दैम। डेटा लिंक लेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो भी डेटा फिजिकल लेयर से मिला उसे नेटवर्क लेयर पर जब पहुंचाया जाए तो वो एरर फ्री होना चाहिए। इट अकम्पलिशेज दिस टास्क बाय हैविंग द सेंडर ब्रेकअप द इनपुट इनटू द डेटा यूनिट्स नोन एज फ्रेम। सो बिट्स को यहाँ पर फ्रेम्स में डिवाइड किया जाता है सो दैट एरर जो है वो आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी हो जाए। इफ़ द सर्विस इज रिलायबल द रिसीवर कन्फर्म्स करेक्ट रिसिप्ट ऑफ ईच फ्रेम बाय सेंडिंग द एक्नॉलेजमेंट। अनदर इशू अगर रिलायबल नहीं है, रिलायबल के केस में एक्नॉलेजमेंट भेजी जाएगी वापस सो दैट ये पता लगाया जाए हर फ्रेम एक्यूरेटली सेंड हो गया है। अगर अनरिलायबल है तो उसमें एक्नॉलेजमेंट्स की ज़रूरत नहीं होती है। दूसरा जो इशू है वो डेटा लिंक लेयर का वो होता है कि फास्ट सेंडर, फास्ट ट्रांसमीटर और स्लो रिसीवर के बीच में जो है म्यूचुअली वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले कि जो फास्ट सेंडर और स्लो रिसीवर है उनकी वजह से जो है ट्रैफिक जो है वो ज़्यादा ना बढ़े और कंजेशन जैसी प्रॉब्लम्स ना आए। और ये कंजेशन और कोलिजन आप बोल सकते हो, कोलिजन भी एक सिचुएशन होती है जब हमारे डेटा आपस में कोलाइड करते हैं ड्यू टू साइमल्टेनियस ट्रांसमिशन ऑफ द डेटा। सो उस तरह की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए डेटा लिंक लेयर के पास एक सब लेयर होती है जिसे हमने मैक के तौर पर पढ़ा है, अलोहा CSMA CDCSMA। सो दिस इज़ द सब लेयर ऑफ योर डेटा लिंक लेयर। And broadcast networks have additional issue in the data link layer, जैसे कि how to control access to the shared channel. So a special sub layer, so shared channel के case में हमारा जो MAC sub layer होता है वो use होता है। Next is the network layer, which is a third layer, which controls the operation of the subnet. And key design issue here is to determine how packets are routed from the source to destination. Data link layer पर data packet frame की form में था, यहाँ पर आके data packets के form में होगा। So this routing is performed with the help of routers, and each router maintains the routing tables, जो कि static tables पर base होता है, wired in, which is wired into the network and rarely change. So static tables जो होते हैं वो initially कुछ routers हमारे पास routing algorithm dynamic table के base पर भी करते हैं जो dynamically change होते रहते हैं। Congestion handle करना एक another important issue है network layer का। Quality of service is provided by the network layer, जो जैसे डिले, ट्रांसिट टाइम, जिटर एट्सेट्रा, ये सब कितना क्या होगा ये सारी चीज़ें नेटवर्क लेयर डिसाइड करती है। और ब्रॉडकास्ट नेटवर्क में राउटिंग प्रॉब्लम सिंपल होती है सो द नेटवर्क लेयर इज़ ओफन थिन और ओल्ड, क्योंकि ब्रॉडकास्ट नेटवर्क्स में सिर्फ एक भेजेगा और बाकी सब रिसीव करेंगे, राउटिंग प्रॉब्लम जो है बहुत सिंपल होती है उसमें। और नेक्स्ट इज़ द फोर्थ लेयर दैट इज़ ट्रांसपोर्ट। द बेसिक फंक्शन ऑफ ट्रांसपोर्ट लेयर इज़ टू एक्सेप्ट द डेटा फ्रॉम अबोव इट एंड स्प्लिट इट इनटू द स्मॉलर यूनिट्स इफ रिक्वायर्ड, pass these data to the network layer and ensure that the piece all the pieces arrive correctly in the other end. So network layer से जो भी packets आपके पास आएंगे तो वो correct form में, यानी कि अगर हमारे पास एक message के 10 packet मिले हैं तो जो sequence होगा उनका जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो it should be in the same manner जैसे कि उसे भेजा गया था, ना कि उसका form जो है 1 4 5 6 इस तरह से होना चाहिए। सो द जो स्मॉलर यूनिट्स में हमें डेटा भेजा गया था फ्रॉम नेटवर्क लेयर तो वो हमारा करेक्ट फॉर्म ऑर्डर में हो, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसपोर्ट लेयर की होती है। इट ऑल्सो डिटरमाइंस टाइप ऑफ सर्विस टू प्रोवाइड टू द सेशन लेयर। एंड द मोस्ट पॉपुलर टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट कनेक्शन इज एन एरर फ्री पॉइंट टू पॉइंट। सो द नेटवर्क सो द ट्रांसपोर्ट लेयर determines that which kind of service, either connection oriented or connection less service should be provided to the layer above layers. And the most popular type of transport connection is an error free point to point channel that delivers messages or bytes in the order in which they were sent. So the jo type of service hogi that is determined when the connection is established. And transport layer ko true end to end layer bhi bola jata hai because it carries all the data ऑल द वे फ्रॉम द सोर्स टू सेंडर। सो ये ट्रांसपोर्ट लेयर की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो डेटा सेंडर से भेजा गया था वही उसी फॉर्मेट में उसी ऑर्डर में डेस्टिनेशन पर डिलीवर हो। ओके, सो द नेक्स्ट लेयर और द फिफ्थ लेयर इज द सेशन लेयर, जिसका काम सिर्फ इतना होता है कि वो जो सेशन हमने जिस ड्यूरेशन में हम डेटा ट्रांसमिट कर रहे हैं या हो रहा है डेटा ट्रांसमिशन, वो सेशन मैनेजमेंट का काम सारा सेशन लेयर करता है। सो सेशन ऑफर्स वेरियस सर्विसेज लाइक डायलॉग कंट्रोल, टोकन मैनेजमेंट, क्रिटिकल ऑपरेशंस
and synchronization, etc. So token management says preventing two parties from attempting the same critical operation simultaneously. So एक ही point of time पर सभी जो है data को send ना करें, या resource कोई है वो delicate resource है उसको एक ही time पर सब acquire करने का कोशिश ना करें, वो सारी चीज़ें session management की होती हैं. अगर session management में layer में ये define हो जाता है कि कोई particular resource है वो हमारा एक computer उस time पर use कर रहा होगा, तो that is the session which is allocated to that particular computer. उस duration में हमारा दूसरा computer उस printer को acquire नहीं कर सकता, सारा control जो है वो session management layer का होता है. Presentation layer is the sixth layer, you can say, in the OSI reference model, and the lower layers are mostly concerned with moving bits around the network, but the presentation layer is concerned with the syntax and the semantics of the information transmitted. Not all the computers have the same file formats usually. So जो भी file formats हमारे computers follow करते हैं, presentation layer का काम होता है जो incoming message है वो हमारा उसी file formats में convert किया जाए. सो एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन भी सभी काम हमारा प्रेजेंटेशन लेयर के ऊपर होता है. सो द प्रेजेंटेशन लेयर मैनेजेस द एब्स्ट्रैक्ट डेटा स्ट्रक्चर्स एंड अलाउ हायर लेवल डेटा स्ट्रक्चर्स लाइक बैंकिंग रिकॉर्ड्स, फॉर एग्जांपल बैंकिंग रिकॉर्ड्स टू बी एक्सचेंज एंड डिफाइंड. ओके, जो डिफरेंट इंटरनल डेटा रिप्रेजेंटेशन होती हैं कंप्यूटर की वो प्रॉपरली हो ताकि हमारे कंप्यूटर्स कम्युनिकेट कर सकें. सो द डेटा स्ट्रक्चर्स टू बी एक्सचेंज कैन बी डिफाइंड इन एन एब्स्ट्रैक्ट वे. सो एब्स्ट्रैक्शन अगेन यहाँ पर प्रोवाइडेड होगी, कैसे कन्वर्जन होगा, एनक्रिप्शन डिक्रिप्शन किस तरह से होगा, दैट विल बी हिडन फ्रॉम दी अदर लेयर्स, बट आपको जो है डेटा प्रोवाइड किया जाएगा ओनली. तो एप्लीकेशन लेयर इज द टॉप मोस्ट लेयर और द सेवंथ लेयर, जहाँ पर हमारी बहुत सारी एप्लीकेशन प्रोटोकॉल्स काम करती हैं, जैसे HTTP है WWW के लिए सूटेबल और सबसे ज़्यादा रिक्वायर्ड हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, दैट रिजाइड ऑन द एप्लीकेशन लेयर. सो एज इट्स नेम डिफाइन दैट एन एप्लीकेशन लेयर मीन्स एप्लीकेशन लेयर जो कि एप्लीकेशन से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होती है, या फिर आप अपने कोई भी डेटा आपको लेना होता है, तो जैसे आपको कुछ सर्च करना है तो आप सर्च क्वेरी लगाएंगे, HTTP उसे लेकर के जाएगा मेन सर्वर पर. अगर आप मेल करना चाहते हैं किसी भी यूज़र को, तो आप उसे जब मेल करेंगे तो ईमेलिंग सिस्टम जो भी इलेक्ट्रॉनिक मेल का फंक्शनैलिटी होगी वो सारा एक एप्लीकेशन है, तो वो एप्लीकेशन कैसे आपका डेटा दूसरे एंड पर सेंड करेगा वो सारा काम हमारा एप्लीकेशन लेयर पर होता है. SNMP, DNS, Telnet, FTP, मेल, ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल, SMTP, POP और नेटवर्क न्यूज़, ये सारी जो लेयर्स होती ये जो सारी प्रोटोकॉल्स होती हैं वो हमारी एप्लीकेशन लेयर पर रिसाइड करती हैं. सो ब्रीफली इन सब की फंक्शनैलिटी हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली है, एंड जो ये कंटेंट है इसमें इनफ डेटा इंक्लूडेड है सो दैट यू कैन अटैम्प्ट दैट इन दी एग्जामिनेशन ऑल्सो. सो OSI का जो क्वेश्चन है वो डायरेक्टली पूछा जाता है इन इट कैन बी आस्ड इन 10 मार्क्स कम्प्लीटली और 15 मार्क्स. सो क्योंकि ये एक 7 लेयर्स है, यू हैव टू एक्सप्लेन द फंक्शन एंड द सर्विसेज ऑफ ईच लेयर प्रॉपरली. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द OSI रेफरेंस मॉडल एंड द नेटवर्क सॉफ्टवेयर. सो यू हैव टू डिस्कस एवरी आस्पेक्ट लाइक सर्विसेज एंड प्रोटोकॉल्स, फंक्शंस ऑफ ईच लेयर, ये सब आपको इसमें एक्सप्लेन करना है. वी विल बी डूइंग नेक्स्ट टॉपिक्स इन द अपकमिंग वीडियोज़. टिल देन टेक केयर, थैंक यू.